बचाओ केड़ी शादी आवाज आने की बाल बचाओ बचाओ जी आना पे अल्लाह खैर करे बड़ा मैं देखा चल दे दो आवाज आने की मेरे को बचाओ लला चक्कर फंस गए रोक यार उठी जा ले फाती लगो मैं ये क्या करना पे आवे बाला वास्ते मजदूरी करने घराने में से बाहर ओ यार रोटी पानी की ते बालों को हक लाल खाओ मेहनत मजदूरी करो तुसा थोड़ी करो के रोटी पानी क्या नहीं बालना चलो जेड़े मेरे को पैसे हैं मतलब थोड़े बात दे देना फिर मेरा काम मेहनत करो ठीक है ये 1000 गई